खाना खाने के दौरान खांसी क्यों होती है? एक्चुअली जब आप खाना निगलते हो तो आपके गले का एक हिस्सा एपिग्लोटिस सांस की नाली को बंद कर देता है ताकि खाना लंग्स में न जाए। लेकिन जब आप खाना खाते हुए हंसते हो, बात करते हो या जल्दी जल्दी खाते हो तो ये टाइमिंग बिगड़ जाती है और थोड़ा सा खाना या पानी गलती से एयरवे यानी सांस की नाली में चला जाता है। फिर बॉडी तुरंत रिएक्ट करती है और जोर से हवा बाहर निकालती है ताकि सांस की नाली साफ हो सके। इसी को कहते हैं खांसी। तो खाना खाने के दौरान खांसी प्रॉब्लम नहीं बल्कि आपकी बॉडी का सेफ्टी सिस्टम है। लेकिन क्या आप जानते हो ये सिचुएशन कब डेंजरस बन सकती है?